رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحزنون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد أوصيكم نفسي بتقوى الله وقال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام من حاسب نفسه ربح ومن عمل غفل عنها خسر ومن خاف أمن ومن اعتبر أبصر ومن ابصر فهم ومن فهم علم. اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو اللہ کے تقوی کی دعوت دیتے ہوئے، اس لیے کہ تقوی پروردگار کی ایک خاص بات یہ ہے، اس کا ایک خاص اثر یہ ہے کہ انسان کے نفس میں، انسان کے اندر جو کوالٹیز اور صفات ہونی چاہیے، تقوی پروردگار ان کو بیلنس کرتا ہے. تقوی پروردگار، خوب یہ معلوم ہے کہ یعنی نظام پروردگار پہ عمل کرنا، احکام پروردگار کو اپنانا، اللہ کی معرفت کی بنیاد پہ اس پہ ایمان. انسان کے اندر بہت سارے صفات ہیں کہ جو اگر اپنے حد کے اندر ہوں تو اچھے ہوتے ہیں، حد سے زیادہ یا کم ہو جائیں تو وہ خراب ہو جاتے ہیں، نقصان دہ ہو جاتے ہیں. مثلاً اس پہ بات ہوئی یہاں پہ، جیسے غصہ. غصہ ایک لمٹ کے اندر ہو تو انسان کے لیے ایک ڈیفنسیو چیز ہے، ڈیفنسیو پاور ہے، اچھا ہے، ٹھیک ہے، ہونا چاہیے. بعض چیزوں پہ انسان کو غصہ آنا چاہیے، اگر کسی چیز پہ بھی غصہ نہ ہے تو بیکار ہے پھر. لیکن کب تک ہو، کتنا ہو، کن چیزوں پہ ہو، یہ کیسے طے ہوگا؟ یہ قانون پروردگار بتائے گا. وہ غصہ کی جو ہمارے اوپر غالب آ جائے وہ صحیح نہیں ہے. خوب یہ غصے پہ ہمیں بات نہیں کرنی ہے، لیکن یہ ایک صفت ہے. یہی غصہ جب لمٹ سے زیادہ ہو جاتا ہے تو انسان پھر احمقانہ، ہے نا، حیوانوں کی طریقے سے رویہ اپنا لیتا ہے، یہی غصہ خراب ہو جاتا ہے. خوف، ڈر اگر ایک لمٹ کے اندر ہو یا اللہ کا خوف ہو تو بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن اگر اللہ کے علاوہ خوف ہو تو یہ خوف مذموم، مذمت والا خوف ہے. تو یہ صفات کس حد تک، کیسے، کتنی ہو، جو بھی صفت انسان کے اندر پائی جا رہی ہے، کس حد تک، کتنی ہو، کیسی ہو، بہت ساری صفات پائی جاتی ہیں. حتیٰ زندگی کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ بیلنس ہونی چاہیے. اس سے پہلے روایت بارہا کی خدمت میں عرض کی، انسان اپنے وقت کو چار حصوں میں تقسیم کرے تو خوب اس کو بیلنس کرنا ہے، اس کو بیلنس کرنا ہے. لوگوں سے تعلقات ہیں، ان کو بیلنس کرنا ہے. افراط و تفرید، کسی بھی چیز کی کمی و زیادتی، یہ انسان کے لیے نقصان دہ. تقوی پروردگار، نظام پروردگار پہ عمل کرنا، یہ ہم کو بتاتا ہے کہ ان چیزوں کو، کہ جو ہمارے اندر صفات ہیں، جو ہماری ذمہ داریاں ہیں، ان کو ہم کیسے بیلنس کریں، کب زیادہ نہ ہونے پائے اور کب کم نہ ہونے پائے. حتیٰ یہ عبادت، نماز، ایک انسان 24 گھنٹے مسجد میں بیٹھا ہوا اور صرف نماز پڑھ رہا ہے، رسول نے مذمت کی ایسے آدمی کی، مولا کائنات نے مذمت کی ہے، کہیں ہمارے دین پہ نہیں ہے، بعض جگہوں پہ اس حد تک روایات ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بیلنس نہیں ہے، ڈس بیلنس ہے.
डिसबैलेंस है। तो ये जो डिसबैलेंस हो जाता है ये फिर अच्छी सिफत को भी ख़राब कर देता है। अगर इंसान के अंदर तक़वे परवरदिगार है और इंसान अल्लाह के तक़वे के मुताबिक अमल अंजाम दे रहा है तो तक़वा उसको बताता है कि किस काम को कहाँ तक करना है। बाज़ औक़ात वक्त का बड़ा असर होता है, किस वक्त क्या है। किसी भी चीज़ से मुताल्लिक बोलना अच्छी चीज़ है लेकिन कब कहाँ बहुत अहम होता है। ख़ुद ज़बान यानी वो खौफ और हालात को छोड़ के ज़बान के लिए बहुत सारी चीज़ें, कभी कभी इंसान को जहाँ बोलना चाहिए वहाँ चुप रह जाता है, उसके लिए भी रोज़े महशर उससे सवाल होगा कि तुम हक पे क्यों नहीं बोले। इंसान को हुक्म दिया गया है ख़ास करके गवाही के लिए, बाज़ जगहों पे इंसान को नहीं बोलना होता है बोल देता, उसके लिए भी सवाल होगा कि तुमको हक नहीं था यहाँ बोलने का, क्यों बोले। तो ये सारी चीज़ें जो बैलेंस होती हैं ये तक़वा परवरदिगार बैलेंस करता है। अगर इंसान के अंदर तक़वे की सिफ़त पाई जाए तो इंसान इन सारी सिफ़ात को बैलेंस कर लेता है। दूसरे अल्फाज में यूँ कह सकते हैं कि जो इंसान के अंदर अच्छी सिफ़ात होती हैं, अच्छे सिफ़ात होते हैं या हो सकते हैं, अगर तक़वा परवरदिगार ना हो तो हो सकता है कि वो अच्छे सिफ़ात अच्छे ना रहें, और तक़वा परवरदिगार है कि जो उन्हीं अच्छे सिफ़ात को पॉलिश करके बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करता है और इंसान को सलाहियत देता है कि उसी को बेहतर से बेहतर बना दे। इताअत बेहतर हो जाए, खौफ बेहतर हो जाए, उम्मीद बेहतर हो जाए, गुस्सा बेहतर हो जाए, ये तक़वा परवरदिगार के ज़रिए से ये चीज़ अंजाम पाती है। लिहाजा तक़वा परवरदिगार इंसान के नफ्स या उसके अंदर पाए जाने वाले जो सिफ़ात और क्वालिटीज़ होती हैं उनको बैलेंस करके इंसान को एक बेहतरीन इंसान बनाता है कि जो माशरे के लिए भी और ख़ुद अपनी ज़ात के लिए भी मुफीद साबित होता है। आइए इसके बाद अमीरुल मोमिनीन मौला मुत्तकियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिम अस्सलातु वस्सलाम का ये कलमा, पिछले हफ्ते भी इस पे बात हुई थी। इमाम फरमाते हैं, मन हासबा नफ्सहु रबिह, जो अपने नफ्स का हिसाब करता रहता है वही फ़ायदे में रहता है, वमन गफल अन्हा खसरा, और जो इस हिसाब व किताब से अपने नफ्स के गाफिल हो जाता है वो नुकसान में रहता है। इन दो जुमलों पे इससे पहले गुफ्तगू हो चुकी है, इसके बाद चार जुमले और हैं इसमें। वमन खाफा अमिना, जो अल्लाह से खौफ रखता है डरता है वो अजाब से महफूज रहता है। वो मन एतबारा अबसरा, और जो इबरतों को हासिल करता है वो साहिब बसीरत हो जाता है। वो मन अबसरा फहमा, जो साहिब बसीरत होता है वो फहीम समझदार अक्लमंद हो जाता है। वो मन फहमा अलिमा, और ये फहीम समझदार इंसान ही आलिम है। आज हमारी गुफ्तगू मौला के उस तीसरे जुमले पे होनी है जिसमें इमाम फरमाते हैं, मन खाफा अमिना, अल्लाह का खौफ रखने वाला उसके अजाब से महफूज रहता है। इस तीसरे जुमले में जो मौला कायनात ने नहायत हकीमाना गुफ्तगू और बात पेश की है, यकीनन बाकी चीज़ों के तरीके से इसका भी हमारी ज़िंदगी और प्रैक्टिकल लाइफ से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। अगर किसी इंसान को नुकसान से, हादसात से, परेशानियों से, इस तरह की किसी भी चीज़ से अपने आप को बचा के रखना है तो उसको उसके अंदर एक हद तक खौफ होना चाहिए। ये बात मुकम्मल नहीं है, एक हद तक उसके अंदर खौफ होना चाहिए। ये बात खौफ से मुतालिक जब सारी बातें हो जाएंगी, सारे पॉइंट्स, तभी ये मुकम्मल होगी। लिहाजा बीच में इसमें कभी कोई फ़ैसला ना ले, वरना वो बीच का फ़ैसला नुकसान दे, क्योंकि खौफ अहम चीज़ है। असल खौफ ये है कि हमें, और हकीकत भी है, इसमें भी यही चीज़ साबित है कि अल्लाह के अलावा किसी और से नहीं डरना है, खौफ सिर्फ़ अल्लाह का है। और शिर्क में जो मराहिल बयान किए गए हैं उसमें से एक चीज़ ये भी है कि इंसान अल्लाह के अलावा किसी और से डरे। अगर अच्छा ये शिरक खफ़ी है, शिरक जली नहीं, शिरक की उसमें इससे पहले गुफ्तगू हुई है कि एक शिरक शिरक खफ़ी होता है,
यानी एक छिपा हुआ शिर्क निस्बतन छोटा, उसमें क्या होता है कि इंसान वाकई अल्लाह का शरीक नहीं करा देता, ये नहीं कहता है कि अल्लाह का फलां काम में कोई शरीक है, लेकिन जब किसी काम को करता है तो उसमें अल्लाह के साथ किसी और को शरीक कर लेता है, या जिस चीज़ में अल्लाह को खाली होना चाहिए उसमें किसी और को शरीक कर लेता है। जैसे नमाज़ पढ़े ये सोच के कि लोग हमको नमाजी कहें, अल्लाह के लिए नमाज़ पढ़ रहे, नीयत भी यही है कि अल्लाह के लिए पढ़ रहे, लेकिन जहन में आ जाए कि हम को लोग नमाजी कहें। किसी की हेल्प की अल्लाह के लिए कि हमारा अल्लाह खुश हो जाए, लेकिन जहन में यह है कि लोग कहें कि ये माशाल्लाह लोगों की बड़ी हेल्प करता है, ये हाथ इसका मसलन ऐसे, तो ये शिर्क है, शिर्क खफ़ी है, ये शिर्क है। इसी तरीके से अगर कोई इंसान अल्लाह के अलावा किसी और से डरता है किसी भी मामले में, तो ये भी एक तरह का शिर्क है कि जिससे बचाना अपने आप को ही हम सब की ज़िम्मेदारी है। लेकिन दूसरी तरफ से खौफ इंसान के नफ्स में, उसके सिफात में होना चाहिए, क्योंकि ये खौफ इंसान के लिए एक तरह की सिपर होता है, शील्ड होता है। हत्ता अगर दुनियावी एतबार से देखा जाए तो जो दुनिया के हवादिस हैं, जो दुनिया की परेशानियां हैं, ख़तरे हैं, इन सारी चीज़ों से वो इंसान को महफूज रखता है। क्योंकि अगर इंसान के अंदर खौफ ना हो तो किसी भी हादसे में, किसी भी चीज़ में गिरफ्तार हो सकता है, लेकिन ये किस हद तक ये बैलेंस हो, क्योंकि यही ख़तरा कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए, ये इस हद तक इंसान को बढ़ा देता है कि इंसान कानून परवरदिगार को तर्क कर देता है कि नहीं। मिसाल दें, हक बयानी, हक गोई, इंसान डरता है अभी सच सच बता देंगे, हक बोल देंगे तो ये सामने वाला नाराज़ हो जाएगा, तो इस एतबार से उसने अपने आप को हादसे से, इन चीज़ों से बचा लिया ना, लेकिन ये हिमाकत है। इसलिए कि जिसके ख़तरे से बचाया है वो छोटा है, और उसके मुकाबले में जिसका ख़तरा मोल लिया है वो बड़ा है। कानून ने परवरदिगार की मुखालफत की है, लिहाजा सामने वाले को तो राज़ी कर लिया लेकिन अल्लाह को नाराज़ कर दिया उसने। ये चीज़ बैलेंस होनी चाहिए, अगर ये बैलेंस नहीं होगी तो ये खौफ नुकसानदेह होगी। लिहाजा हमेशा खौफ जो है वो इंसान के अंदर मुतदिल होना चाहिए, यानी बैलेंस होना चाहिए, डिसबैलेंस ना हो। अगर खौफ इंसान के अंदर हद से ज़्यादा हो जाए तो इंसान किसी चीज़ की कोशिश ही नहीं करेगा। कहा जाता है कि इंसान अगर हर डर पे तवज्जो देने लगे तो एक रोड नहीं क्रॉस कर पाएगा, कोई गाड़ी ना आ जाए, कहीं से कुछ लड़ ना जाए, तो चार कदम चलना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। अगर खौफ लिमिट से, हद से ज़्यादा हो जाए, कुछ ना कुछ तो इंसान को रिस्क लेना ही होता है, लेकिन वो लिमिट तय होनी चाहिए कि कितना रिस्क ले। और ये इंसान की ज़िंदगी में बाज़ फैसले पूरी ज़िंदगी पर असरअंदाज़ होते हैं। बाज़ औक़ात इंसान डर और खौफ की वजह से कोई कदम नहीं उठाता है, जिसके नतीजे में वो रास्ता जो उसके कमाल और तरक्की की तरफ जाता है उसे छोड़ देता है, फिर ज़वाल की तरफ जाता है। और बाज़ औक़ात इंसान का एक फ़ैसला उसकी पूरी ज़िंदगी को तब्दील कर देता है। तो ये तय होना चाहिए कि हमें कहाँ पर डरना है, किससे डरना है, किस हद तक। अगर इंसान ज़्यादा डरेगा खुद कोई फैसला नहीं ले पाएगा, हर चीज़ में डरता है, हर जगह खौफ है, बिज़नेस में खौफ है, कारोबार में, जॉब में है, घर से निकलने में है, किसी से मिलने में है, बोलने में, हर चीज़ में खौफ है। दूसरी तरफ अगर खौफ कम हो जाए जितना होना चाहिए उससे, तो वो हवादिस का शिकार हो जाएगा, कहीं पे कोई भी हादसा भी हो सकता है, कुछ भी मुश्किल सामने आ सकती है। यहाँ पे जो मौलाए कायनात के कलाम में यकीनन वो अल्लाह का खौफ है, यानी क्या खौफ, इंसान को इस बात का डर होना चाहिए कि जब अल्लाह फैसला करेगा, अल्लाह हमारे आमाल के जो एवज़ है, जो उसकी सज़ा और जज़ा है, वो आखिरत में अज़ाब की शक्ल में है लेकिन दुनिया में भी उसके असरात हैं। तो हमने जो किया है या जो कर रहे हैं, मसलन इस वक्त हम लोग जो काम कर रहे हैं, ये बनवान इबादत है, खुदा न खास्ता नऊज़ बिल्लाह रिया है, क्या है, कैसे है, अपने इस अमल पर ये खौफ होना चाहिए कि कहीं अल्लाह की तरफ से इस पर अज़ाब तो नहीं नाजिल हो जाए। बैठे गीबत कर रहे हैं तो अब खौफ होना चाहिए कि इस गीबत के नतीजे में अल्लाह की तरफ से, जो अल्लाह का अदल है, अल्लाह का इंसाफ है, जो अल्लाह का फ़ैसला है, वो हमारे लिए क्या होगा। ये खौफ इंसान को लरजा देता है, कांप जाता है इंसान, अगर वाकई मारफत हो, महसूस हो। इंसान किसी पे ज़्यादा बोल दे, किसी को बुरा भला कह दे, किसी पे जुल्म कर दे, किसी के हक़ को मार ले, किसी का हक़ गज़ब कर ले, गलत बातें, वो जो भी चीज़ें हैं, और भी बहुत सारे गुनाह हैं, ज़बान के गुनाह, आँखों के गुनाह, कान के गुनाह, हाथ के गुनाह,
ये गुनाह अंजाम देते वक्त इंसान के अंदर अदले इलाही का खौफ होना चाहिए। और न सिर्फ यही, हर जगह अदले, जिसने हमने मिसालें दी हैं, फलां मसले में हमको बोलना था नहीं बोले, चुप रहे, हमें खौफ होना चाहिए कि अदले इलाही हमारी इस खामोशी पे हमें सज़ा देगी, उस सज़ा का हमारे अंदर खौफ होना चाहिए। तो इंसान को असल खौफ जो है वो इस बात का हो कि अल्लाह इस मसले को देख के कहीं नाराज़ ना हो जाए हमसे, अल्लाह की नाराज़गी का खौफ होना चाहिए, कहीं उसकी रहमतें कम ना हो जाएं। खुब अल्लाह रहमतें अपनी ख़त्म नहीं करता है, नेमतें ख़त्म नहीं करता है, कर ले तो हम ज़िंदा नहीं रह सकते, कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हाँ रहमतें कम ज़रूर कर लेता है। और कई मरतबा ऐसा होता है कि इंसान जब अपनी रहमतों और नेमतों को कम करता है तो बंदा महसूस ही नहीं कर पाता है कि रहमत हमसे सल्ब हो रही है। ख़ुद उसके लिए मारफत की निगाह चाहिए, नेमत हमसे सल्ब हो रही है। बाज़ औक़ात दुनिया में जिस चीज़ में उसको लज्जत हासिल होती है उसमें इतना बिज़ी हो जाता है कि रहमत परवरदिगार के कम होने का उसको एहसास ही नहीं होता, लिहाजा बाज़ चीज़ों को यानी बनवाने मिसाल बयान किया गया है कि अगर हमसे इताअत की तौफीक सल्ब हो जाए तो ये अल्लाह की रहमत और नेमत कम हो रही है। नमाज में दिल ना लगे, नमाज लेट होने लगे, नमाज की तरफ रुझान ना हो, नमाज ना पढ़ें, कोई नेक काम है और मसला ही हमने सिर्फ नमाज की मिसाल दी, सारे नेक काम, तो ये महसूस कर लेना चाहिए कि अल्लाह अपनी रहमतों को अपनी नेमतों को हमसे सल्ब कर रहा है। बहुत सी ऐसी मिसालें हमने नमाज की मिसाल दी, जितनी भी चीज़ें इबादत, किसी बंदे मोमिन के मदद या उससे अच्छे से पेश आना, सपोर्ट, इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं। यानी ऐसा नहीं है कि ये जो रहमत और नेमत है ये सिर्फ, मकसद जो कहने का वो ये कि सिर्फ मुसल्ले तक नहीं लाती है, हमारी जो सोशल लाइफ है, जो दुनियावी ज़िंदगी है, वहाँ भी अल्लाह की रहमत और नेमत शामिल हाल है। तो अगर वहाँ भी हमको तौफीकात सल्ब होती नज़र आने लगे तो हमको ये महसूस होना चाहिए कि अल्लाह की रहमत, अल्लाह की नेमत हमसे सल्ब हो रही है। लिहाजा इंसान को अल्लाह के अदालत, फैसले, इंसाफ, नाराज़गी, इन चीज़ों का खौफ उसके अंदर होना चाहिए। दूसरी तरफ इसको बैलेंस करने के लिए न ये कि इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा खौफ हो, और ऐसा भी नहीं कि इंसान को बहुत ज़्यादा अल्लाह की रहमत की उम्मीद हो, जितनी अल्लाह ने उम्मीद दिलाई उतनी ही होनी चाहिए, उससे ज़्यादा हमको अल्लाह की रहमत की उम्मीद नहीं होनी चाहिए, वरना उसके नतीजे में इंसान का खौफ कम या ख़त्म हो जाता है। और जब कम या ख़त्म, यही डिसबैलेंस वाला मसला है, मसला डिसबैलेंस वाला है, जब खौफ कम हो जाता है या ख़त्म हो जाता है तो नतीजे में इंसान गुनाह में मुलव्विस होने लगता है, गुनाह करने लगता है, और फिर उसके बाद जब इंसान गुनाह करेगा तो यकीनन अल्लाह के अज़ाब में शामिल हो जाएगा वो। इसीलिए इस्लामी तालीमात में बहुत ज़्यादा ये बात आई है कि मोमिन जो है वो दो पदों से परवास करता है, मोमिन दो पदों से परवास करता है, एक पद का नाम है खौफ, एक पद का नाम है उम्मीद। परवास यानी उड़ता, बुलंदी की तरफ जाना। क्यों उड़ता है, ये जो परिंदे उड़ते हैं क्यों उड़ते हैं, नीचे जाने के लिए नहीं, उड़ने का मतलब बुलंदी की तरफ जाते हैं, जब उड़ चुकते हैं तो फिर वापस आते हैं, वो परिंदों की परवाज़ है दुनियावी की, जहाँ पर उड़ने के बाद वापस। मोमिन जब उड़ता है तो वापस नहीं आता, अगर अपने निज़ाम पे, इलाही निज़ाम पे बाकी है तो फिर वापस नहीं आता, जब निज़ाम छोड़ता है तो फिर आना पड़ता है, क्योंकि वो पर कम हो जाएगा ना, फिर उड़ते हुए परिंदे का अगर पर तोड़ दीजिए तो क्या करेगा, नहीं उड़ पाएगा, तो फिर उसको गिरना पड़ेगा। मोमिन दो पदों से उड़ता, एक पद का नाम है खौफ, दूसरे का नाम है उम्मीद। अगर ये दोनों बैलेंस हुए तो इंसान कमाल की तरफ जाएगा। तो खौफ का मतलब ये नहीं है कि उम्मीद छोड़ दो, और उम्मीद इतनी ना होनी चाहिए कि इंसान खौफ छोड़ दे। लिहाजा जनाब लुकमान ने अपने फर्जन से ये वसीयत की है, इसको बाज़ मासूमीन ने भी सराहा, हम जल्दी से तर्जुमा पढ़ दें कि जिस तरीके से अल्लाह से इस तरीके से तुम खौफ करो, इस तरीके से तुम डरो कि अगर सारी दुनिया के नेक आमाल तुम अंजाम दो तब भी तुम्हारे अंदर ये डर और खौफ होना चाहिए कि कहीं हमारे आमाल की कोई ख़राबी
अल्लाह को नाराज़ ना करते। बाज़ औक़ात होता है ना, जब हम एक अच्छा काम करते हैं तो ख़ुद बाखुद दूसरे अच्छे कामों में अपने लिए डिस्काउंट समझ लेते हैं, कर तो रहे ना इतना सब, अभी नमाज़ मसलन अगर लेट हो गई तो क्या है, चलेगा थोड़ा सा, खुद ही से तय कर लेते हैं। एक अच्छा काम करते हैं तो दूसरे में ख़ुद बाखुद तय कर लेते हैं कि ये आगे पीछे हो सकता है, कर सकते हैं, चलता है। यह अजीब लफ्ज़ है चलता है, हकीकत हाल ये है कि चलता है को भी नहीं चलना चाहिए, लेकिन चलता है कि जो खुद चलने का मोहताज है ये सबको चला देता है। यह अजीब बात है, इंसान के अंदर ये खौफ होना चाहिए, डर होना चाहिए कि एक चीज़ कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह को नाराज़ कर दे। दूसरी तरफ से फिर दूसरे पहलू को जनाब लुकमान कहते हैं कि अल्लाह से इस तरीके से उम्मीदवार हो कि अगर सारी दुनिया के तुम जिन्नो इंस के गुनाह को अंजाम दो, लेकिन फिर भी ये उम्मीद हो कि कोई एक चीज़ तुम्हारी तुमको अल्लाह की रहमत में शामिल कर दे। ना खौफ ऐसा हो कि इंसान रहमत से मायूस हो जाए, और ना रहमत की उम्मीद ऐसी हो कि इंसान खौफ को फरामोश कर दे। दोनों बैलेंस होना चाहिए, यानी खौफ की वजह से खौफ इतना हो कि खौफ की वजह से इंसान गुनाह ना करे, ऐसा ना हो कि रहमत इतनी सोच ले कि गुनाह करे, नहीं, खौफ ऐसा इतना हो कि इंसान खौफ की वजह से गुनाह ना करे, और उम्मीद ऐसी हो कि अगर बिलफर्ज गुनाह हो जाए तो इंसान को बख्शिश की उम्मीद रहे। गुनाह करना अलग है, खुदा ना खास्ता हो जाना अलग है, हो जाए तो इंसान अल्लाह से बख्शिश की उम्मीद रखे। लिहाजा सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का ये कौल कि इंसान हर मोमिन के दिल में जो साहिबान ईमान है वो दो नूर है, एक खौफ का नूर है और एक उम्मीद का नूर है। अगर आप इसको वज़न कीजिए तो ये उससे इजाफी ज़्यादा नहीं होगा, यानी खौफ को वज़न करें तो वो उम्मीद से ज़्यादा नहीं होगा, उम्मीद को वज़न करें तो वो खौफ से ज़्यादा नहीं, दोनों बैलेंस होना चाहिए। एक और रवायत है जिसमें इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के पास किसी ने आके कहा कि आपके दोस्त आपके चाहने वाले ऐसे हैं कि जो खुद अपने आप को गुनाहों में आलूदा करते हैं, गुनाह करते हैं। शायद ये मसला आज के ज़माने का भी प्रैक्टिकल मसला है, खुद गुनाह में अपने आप को आलूदा करते हैं और कहते हैं कि हमें उम्मीद है, अल्लाह से उम्मीद है, अहले बैत से उम्मीद है। आज भी कहा जाता है ना, परेशान ना हो, अहले बैत बख्शवा लेंगे, बख्शवाएंगे यकीनन, उससे इनकार नहीं है, लेकिन शर्त है उसकी, उसको खुद अहले बैत ने भी बयान किया। मसलन बारह हमने ये रवायत बयान की है, सादिक आले मोहम्मद की ही है ये, कि जब आपने वसीयत के तौर पे इरशाद फरमाया कि जो नमाज को हल्का समझेगा उस तक हमारी शिफात नहीं पहुँचेगी, तो उन्होंने शरायत बताए हैं, इसमें कोई शक नहीं कि बख्शवाएंगे, लेकिन उसकी शर्तें। लिहाजा बाज़ लोग आप कहें कि जो गुनाह करते हैं वो कहते हैं कि हमें उम्मीद है, यानी अल्लाह से उम्मीद है, अहले बैत से उम्मीद है। इमाम ने जवाब दिया कि वो झूठ बोलते हैं, झूठे हैं वो लोग, वो हमारे दोस्त नहीं। फिर उसके बाद इमाम ने फरमाया कि ये वो लोग हैं कि जो अपनी ख्वाहिशात के चंगुल में फंसे हुए, वजाहत की इमाम ने उन लोगों की, ये वो हैं कि जो अपने ख्वाहिशात के चंगुल में फंसे हैं। अगर कोई इंसान किसी से उम्मीद रखता है तो उसके लिए अमल करता है, और अगर किसी से डरता है तो उस चीज़ से अपने आप को बचाता है। यानी कहने का मतलब ये कि अगर हमको अल्लाह से उम्मीद है तो हम अल्लाह के लिए अमल करें, अहले बैत से उम्मीद है तो अहले बैत के बताए हुए रास्ते पे अमल करें। ये क्या बात है कि डर अल्लाह का है, खौफ उम्मीद अल्लाह से है बख्शिश की, अहले बैत से उम्मीद है बख्शिश करवाएंगे, और अमल किस पे हो रहा है? ख्वाहिशात पे, शैतान पे। ये उम्मीद सही मानों में उम्मीद भी नहीं है, जिससे उम्मीद होती है इंसान अमल उसी के लिए। दुनिया में अगर इंसान को किसी से उम्मीद होती है तो फिर अमल किसके अदबार से करता, जिससे उम्मीद होती है उसके हिसाब से करता है ना, दुश्मन के अदबार से तो अमल नहीं करता। उम्मीद अल्लाह से, अमल शैतान के मुताबिक। उम्मीद अल्लाह से बख्शिश और शिफात की उम्मीद अहले बैत से, और अमल
दुश्मनान अहले बैत या मुखालिफीन अहले बैत या उनके मुकाबले में जो लोग अमल करते हैं उनके मुताबिक। ये गलत है, ये मुमकिन नहीं है, ये सिवाय धोखे के कुछ और नहीं है। लिहाजा अगर अल्लाह से उम्मीद है तो इंसान को अल्लाह के लिए अमल करना चाहिए, और अगर अल्लाह से और उसके इताब से, उसकी अदालत से, उसके फ़ैसले से खौफ है तो उसके मुताबिक हमको अमल करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون اللهم صل وسلم على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة فاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والآثار الباقرية والمآثر الجعفرية والعلوم الكاظمية والرضاء الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو اللہ کے تقوی کی تاکید کرتے ہوئے اس ہفتے میں پہلی مناسبت بعض روایات کے اعتبار سے جو آج کی تاریخ ہے وہ آٹھویں امام علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام کے شہادت کی تاریخ۔ امام کی سیرت، آپ کے اقوال، آپ کی زندگی میں بے انتہا پیغامات، بے انتہا چیزیں ہیں کہ جو ہمارے لیے عمل، میسج، ان چیزوں کے اعتبار سے ہیں کہ جس پہ عمل کر کے ہم اپنی زندگی کو بہتر اور کامیاب بنا سکتے ہیں۔ اگر ہم خود امام کے لقب کو دیکھیں، آپ کا نام علی ہے اور آپ کے القاب میں ایک بہت مشہور لقب رضا ہے۔ رضا یعنی وہ کہ جو اللہ کے فیصلوں، اللہ کے نظام، ساری چیزوں سے راضی۔ یہ بہت اہم مسئلہ ہے، رضا دونوں طرف سے۔ ایک کام یہ کہ ہم اللہ کو راضی کر لیں، اور وہ بہت آسان کام ہے، یا سریع رضا، دعائے کمیل کا یہ مشہور جملہ ہے، اللہ کے لیے مولا کائنات فرماتے ہیں کہ وہ بہت جلد راضی ہو جانے والا ہے،
सरी रज़ा, बहुत जल्द राज़ी हो जाने वाला। मुश्किल सारी इसमें आती है कि बंदा अल्लाह से राज़ी नहीं हो पाता है। राज़ी किसे कहते हैं? मसलन अगर आपने किसी से कोई काम कराया तो आपने अगर कहा कि हाँ सब कुछ ठीक है, परफेक्ट है, तो आप उससे राज़ी। अगर उसमें आपको कहीं कुछ कमी दिखती है, नक्स दिखता है, ऐब दिखता है उसने, तो फिर आप कहते हैं नहीं ये प्रॉब्लम है, ये मुश्किल है, इसका मतलब आप राज़ी नहीं हैं इस काम से। अगर बंदे को ऐसा लगता है कि इस कानून पे हमको अमल नहीं करना चाहिए, ये हमारे लिए सही नहीं है, यहाँ पे हमारे साथ बाज़ औक़ात इस तरह के भी जुमले कहते हैं लोग, नाउज़ बिल्ला, नाइंसाफ़ी हो रही है, ये सही नहीं है, हमारी ये कमी है, ये नक्स है, हत्ता अक्सर औकात इंसान अपनी ज़िंदगी को लेके भी बहुत ज़्यादा शिकवे शिकायत, ये वो बंदा है कि जो अल्लाह से राज़ी नहीं है। हत्ता इसको भी कहते हैं, मसलन पालने वाले हमको फलां चीज़ दे दे, अल्लाह ने दुआ को कबूल किया, वो चीज़ मिली, और जब तक मिली तब तक इसकी ख्वाहिश और बढ़ गई। नहीं ये नहीं, ये तो हर एक के पास, हमको इससे अच्छा ये चाहिए। खूब यानी राज़ी नहीं है बंदा, यानी राज़ी नहीं है। हत्ता अगर दुआ जिसे हम ये कहते हैं कि कबूल नहीं हुई, अगर वो भी ये लगता है कि कबूल, उस पर भी इंसान को राज़ी होना चाहिए। पालने वाले तू बेहतर जानता है, हम लोग तो मांगने के नाम पे कुछ भी मांग लेते हैं, हमारी ज़बान तो कुछ भी बोल देती है, लेकिन हमारे लिए क्या सही है, क्या गलत है, क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, इसका जानने वाला तू है। अल्लाह सब कुछ जान, कुरान की आयत है, वल्लाहु यालम व अंतुम ला तअलमून, अल्लाह सब कुछ जानता है, तुम कुछ नहीं जानते हो। लिहाजा फैसला भी अल्लाह के हाथ में होगा ना, कि अल्लाह तय करेगा कि हमें क्या मिलना चाहिए। बहुत से लोग मानता उसे दुआ कर रहे हैं, अजीब बात है हमारी दुआ, इतने दिन से दुआ कर रहे हैं, ये क्या बात होगी कि हमारी दुआ ही नहीं कबूल हो रही। बाज़ औक़ात लोग आ कहते हैं देखिए फ़लाँ इंसान जो है वो काफिर है, उसको अल्लाह ने इतना नवाजा है, मोमिन हमको कुछ नहीं दिया, तो क्या अब हम ईमान, अल्लाह से ईमान का टैक्स चाहते हैं? ईमान इसीलिए है कि अल्लाह हमको ये सारी चीज़ें दे। असल इस्लाम का और ईमान का जो मेयार है, जो उसकी वैल्यूज़ हैं, उसको इंसान पहचाने, अकदार को पहचाने। लिहाजा इस हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम यह है कि हम अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम, सिस्टम, नेमत, इन सारी चीज़ों पे राज़ी हों। लिहाजा अब ये कह सकते हैं फिर इस बात को कि अल्लाह वो है जो सरी रज़ा है, बहुत जल्द राज़ी हो जाने वाला है। सारी मुश्किल इस बंदे के राज़ी होने में, जबकि जाहिर सी बात है कोई कहने की चीज़ नहीं कि इस बंदे की कोई औकात हैसियत नहीं है, लेकिन फिर भी ये राज़ी नहीं हो रहा है। और वो जो कि कादर मुतलक है, वो जो कि मालिक यौमिद्दीन है, अजीम तरीन ज़ात है, सुबहान है, ये बहुत अहम सिफ़त है अल्लाह की सिफ़ात में से, वो बहुत जल्द राज़ी हो रहा है। इस बंदे के राज़ी होने में मुश्किल है। लिहाजा इमाम के अगर इस लक़ब से हम लोग दर्स ले लें तो ये हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम साबित होगा। मौजूदा जो हालात हैं उसमें हिंदुस्तान में जो इस्लामोफोबिया के वाक़ियात बढ़ रहे हैं और मज़हबी आज़ादी, इंसानी हकूक़ की आज़ादी, इसको महदूद किया जा रहा है, इसके ख़िलाफ़ कदम उठाए जा रहे हैं, इस पर अमेरिकी कांग्रेस में डेमोक्रेटिक रुकन जो कांग्रेस के हैं इलहाम उमर ने एक मजम्मती करारदाद दाखिल की है। उसमें ये मुतालबा किया गया है कि भारत को मजहबी आज़ादी पर खुसूसी तश्वीश वाले मुल्क का दर्जा दिया जाए। तश्वीश यानी फ़िक्र है इस बात की कि वहाँ पे एक मजहबी आज़ादी नहीं है, उसमें एक खुसूसी तश्वीश हो, इस बात की फ़िक्र है इंडिया से कि यहाँ पे ये आज़ादी पे अटैक हो रहा है। मज़ीद ये भी उसमें कहा है कि इंडिया में, भारत में मुसलमानों, ईसाइयों, सिख, दलित और जो भी इस तरह के दूसरे अकलियत हैं, इनको निशाना बनाया जा रहा है। उम्मीद यह है कि इस पे 30 जून तक शायद सुनवाई हो। अलबत्ता
इस मसले में जिसमें ये सारी चीज़ें दाखिल की गई हैं, इसी चीज़ को लेके अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन और उनके सफ़ीर जो इंटरनेशनल लेवल पे मज़हबी आज़ादी के उमूर से मुतालिक सफ़ीर हैं, उन्होंने हिंदुस्तान में जो ख़िलाफ़ वर्जियाँ की जा रही हैं उसकी मजम्मत की थी, यानी ये बयान उधर से आ चुका है और इससे पहले भी बाज़ रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। यानी कहने का मतलब ये, ख़ुद ये चीज़ें अहम है अपनी जगह पे, लेकिन इन सारी चीज़ों को लेके इंटरनेशनल लेवल पे हमारे मुल्क से मुतालिक बहुत अहम और बड़े कदम उठाए जा रहे हैं, जहाँ पे एक तरफ हक सल्ब हो रहा है अपनी जगह पे, जहाँ एक तरफ जुल्म हो रहा है अपनी जगह पे, अगरचे ये वो चीज़ नहीं कि इस पर हम लोग खामोश रहें राज़ी हो जाएं, नहीं, वहाँ दूसरी तरफ इन सारी चीज़ों के साथ साथ हिंदुस्तान की साख, उसकी जो आबरू इज़्ज़त, हत्ता वो चीज़ की जो हिंदुस्तान के लिए एक मेयार थी, हिंदुस्तान के लिए एक इफ्तिखार थी, जिसे कहते हैं गंगा जमनी तहजीब, यानी सब लोग मिल के रहते थे, आपस में भाईचारगी थी, ये सारी चीज़ें इसके ख़िलाफ़ जब इंटरनेशनल लेवल पे हमारी बेइज्जती और तौहीन और बदनामी हो, तो ये भी अलग से एक बहुत बड़ा नुकसान है कि जो हमारे मुल्क के लिए इस वक्त वाकई हिंदुस्तान में, अभी कुछ साल पहले तक हम लोग इस बात पे तबसरा करते हैं कि करते थे कि दुनिया में मसलन यूरोप में और फला जगह पे इस्लामोफोबिया फैलाया जा रहा है, आज वो चीज़ हमारे मुल्क में पहुंच गई है, आज हमारे यहाँ इस्लामोफोबिया है, लोगों को इस्लाम से डराया जा रहा है। और जाहिर सी बात है कि इस्लाम नहायत पुरअमन मज़हब है कि जो किसी के ज़रा से हक़ को ज़ाया, किसी ने बहुत अच्छा जुमला कहा है, किसी का जुमला है ये कि वो इस्लाम की जो वज़ू में इजाफी पानी की इजाज़त नहीं देता, वो खून बहाने की इजाज़त कैसे देगा। बहुत सारी ऐसी मिसालें, पड़ोसी के हुकूक़, सड़क पर चलते हुए राहगीर के हुकूक़, उस इस्लाम को खौफ के साथ पहचानवाया जा रहा है, तो जाहिर है कि झूठ पर मबनी है। झूठ खुद बाखुद नहीं पैदा होता है, कोई तो झूठ बोलने की शुरुआत करता है, ऑटोमेटिक झूठ नहीं पैदा होता। ये जो भी कर रहा है, ये अगर उसको ऐसा लगता है कि मुसलमानों का नुकसान है, तो इसमें कोई शक नहीं कि मुसलमान है, नुकसान है मुसलमानों का, लेकिन सबसे कम जो इसमें नुकसान है वो मुसलमानों का, उससे ज़्यादा उन लोगों का नुकसान है कि जो ये जुल्म अंजाम दे रहे हैं, और सब मिला के कुल हमारे मुल्क का नुकसान है, मुल्क की वैल्यू उसकी साख पे असर पड़ रहा है, मजहबी जो तासुब फैलाया जा रहा है, अकलियतों को निशाना बनाया जा रहा है, तासुब की बुनियाद पे मुल्क कमज़ोर होता है, किसी ख़ास तबके को निशाना बनाने की वजह से मुल्क कमज़ोर होता है। अब ये सारे हालात पैदा हुए, नतीजा क्या हुआ कि एक अच्छी खासी जमीयत है कि जो इस काम पर लग गई, मसलन वो मीडिया कि जो एजुकेशन पे, इकोनॉमिकल सिस्टम पे, वाकई जो पॉलिटिक्स है उन चीज़ों पे अच्छे प्रोग्राम्स पेश करके लोगों के शऊर को बढ़ा सकता था, है कि नहीं, इल्मी चीज़ें पेश करके लोगों के इल्म को बढ़ा सकता था, इल्मी एतबार से शौक़ पैदा कर सकता था कि जिसकी बुनियाद पे अफराद भी तरक्की करते और अफराद तरक्की करते तो मुल्क तरक्की करता। वो आज हिंदू मुस्लिम वाली बातें पेश करके लोगों को लड़ा रहा है, जिसमें अफराद का भी नुकसान हो रहा है, मुल्क का भी नुकसान हो रहा है कि नहीं नुकसान। कौन लोग ये काम करते हैं? जाहिल, अहमक, बेवकूफ़ किस्म के लोग, जिनको मालूम भी नहीं है कि क्या नतीजा आने वाला है, दुनिया में क्या हो रहा है, दुनिया कहाँ जा रही है, तरक्की के रास्ते क्या हैं। लड़ाई कभी भी तरक्की का रास्ता ना रही है, ना होगी, ना हो सकती है। ऐसा ये तवक्को कैसे कर सकते हैं कि लड़ के तरक्की कर लें, लड़ के मुल्क को आगे बढ़ा लें। लिहाजा ये जो एक हालात हैं, फिज़ा हैं, यकीनन इंटरनेशनल लेवल पे इस पर बहुत से लोग कदम उठा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं, किसी मज़हब की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन, इससे कौमें तरक्की नहीं करती, मुल्क तरक्की नहीं करते हैं इससे। इंटरनेशनल लेवल पे ये सारे चीज़ें सामने गईं, असरात उसके आए, नुकसान हुआ, कहीं से फ़ायदा नहीं हुआ, लेकिन इसके साथ साथ हम मुल्क में हैं, हमारा ताल्लुक़ मुल्क से है, हमारी ज़िम्मेदारियाँ ज़्यादा हैं,
और ये वाकई हमारा स्टैंड होना चाहिए कि हम इस फिज़ा से लड़ें, ये जो हालात हैं इससे लड़ने का मतलब क्या है, यानी जो सही नज़रियात हैं उनको आगे बढ़ाएं, बातिल नज़रियात से लड़ने के लिए सही नज़रियात को, लड़ना हमेशा हथियार से नहीं होता है, लड़ना हमेशा हाथ पैर से मारपीट के नहीं होता है, नज़रिए के मुकाबले में नज़रिए से लड़ा जाता है, फ़िक्र के मुकाबले में फ़िक्र से लड़ा जाता है, कल्चर के मुकाबले में कल्चर से लड़ा जाता है, इल्मी और फ़िक्री और ऐसी चीज़ें पेश करके हम जो बातिल साजिशें और बातिल फ़िक्रें हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश करें। इसके अलावा भी बात चीज़ें थी लेकिन वक्त नहीं रह गया है, लिहाजा गुफ्तगू को ख़त्म करते हैं। आखिर में परवरदिगार से दुआ करते हैं कि पालने वाले हम सबको आमाले सालिहा की तौफीक इनायत फरमाए, बारे लाहा आमाले कबीहा से महफूज रखे, पालने वाले हमारे गुनाहों को बख्श दे, बारे लाहा हमारे मरहूमीन को बख्श दे, पालने वाले इस्लाम और मुसलमीन की हिफाजत फरमाए, बारे लाहा दुश्मनान इस्लाम को नीस्तो नाबूद कर दे, पालने वाले हमारे उलमा का साया हमारे सरों पे बाकी रखे, बारे लाहा रहबर और मराजे को तूल उम्र इनायत फरमाए, बारे लाहा हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमाए, हमें उनके आवान व अंसार में शरीक होने की तौफीक इनायत फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد।